तो गाइज हैंड क्रिकेट के बाद फाइनली केएम लैब्स ने एक और गेम लॉन्च कर दिया है। तो इससे पहले कि आगे कुछ और बोलूं, मैं आपको बता दूं कि आप सिर्फ कंटेंट पे ध्यान दीजिएगा, मेरी आवाज पे नहीं, क्योंकि मेरी आवाज थोड़ी समय खराब चल रही है। तो जो केएम लैब्स ने इनिशिएटिव लिया है इस बार, वो एक नए गेम को लेकर है जो कि है लूडो। जी हाँ, क्रिकेट तो हम खेलते ही हैं, लेकिन जो हमारा पुराना गेम है लूडो, घर पे बैठ के सबके साथ कैसे भूल सकते हैं वो। अब वो टाइम तो खैर धीरे धीरे जा रहा है कि मतलब सबके साथ रहना, सब लोग डिजिटल होते जा रहे हैं धीरे धीरे, तो खेल भी आजकल डिजिटल ही हो रहे हैं। तो इसी को देखते हुए केएम लैब्स ने ये इनिशिएटिव लिया है और लॉन्च कर दिया है नया लूडो गेम। जैसे कि पहले था एक ब्लाइंड पीपल लूडो करके, तो अभी शायद वो प्ले स्टोर से हट चुका है। तो केएम लैब्स ने ये बहुत ही बढ़िया कदम उठाया है और एक बेहद एक्सेसिबल और स्ट्रैटेजी बेस्ड लूडो गेम लॉन्च कर दिया है। तो कैसे खेलना है इस गेम को और क्या क्या सेटिंग्स होती हैं, सब जानेंगे इस वीडियो में। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पर सिलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। हमारे व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ने के लिए आप हमसे हमारे अबाउट पेज से संपर्क कर सकते हैं। अगर आपको स्टोरीज पढ़ने का शौक है तो आप मुझे प्रतिलिपि पर भी फॉलो कर सकते हैं। इस गेम का लिंक आपको मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम चैनल पर। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो का आगाज करते हैं। तो गाइज, हम आ चुके हैं अपने फ़ोन के स्क्रीन पर और चलिए चलते हैं इस गेम में जो कि है लूडो, जिसे केएम लैब्स ने लॉन्च किया है। ये काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव है केएम लैब्स की तरफ से। वैसे भी हमारी कम्युनिटी में गेम्स काफ़ी एक्सेसिबल गेम्स की संख्या काफ़ी कम है, तो ये बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन चीज़ उन्होंने हमें दी है। तो चलिए चलेंगे इस ऐप में और देखेंगे। तो लूडो इस ऐप में हम पहुंच चुके हैं। हम इसे ओपन करेंगे। तो अभी मेरा लेवल 1 ही है। तो सबसे पहले इसमें कुछ ऑप्शन मिलते हैं। अगर आपने इनके हैंड क्रिकेट को खेला है तो सेम वैसे ही ऑप्शन मिलते हैं। हैंड क्रिकेट पर मैं वीडियो बना चुका हूं। अगर आपने नहीं देखी है तो हमारे गेम्स वाली प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं। तो एक बार देखेंगे ऑप्शंस को। एक्सप्लोर। तो जो अभी ऑनलाइन मल्टीप्लेयर है वो मेंटेनेंस में है, और जब ये वीडियो अपलोड होगी तब तक ये सही हो जाएगा, क्योंकि मैं वीडियो बना रहा हूँ। जिस डेट को मैं वीडियो बना रहा हूँ उस डेट में और अपलोडिंग डेट में अंतर होगा। तो जिस दिन आप ये वीडियो देखेंगे उस दिन ये शायद मेंटेनेंस में नहीं होगा। तो फिलहाल 2 ही ऑप्शन दिए गए हैं। ऑनलाइन वाला क्या बोलते हैं, ये मेंटेनेंस में है। तो एआई रोबोट्स के साथ खेल सकते हैं और लोकल प्लेयर्स मतलब लाइक जैसे कि आपके आसपास आपके दोस्त बैठे हैं, तो एक बार आप चलेंगे, दूसरी बार वो चलेंगे, तो ऐसा एक ही डिवाइस में 4 लोग। तो पहले हम ये वाला सेक्शन देखेंगे। मेरे स्टैट्स है यहाँ 0 मैचेस, 0 जीत, मतलब यहाँ विन नहीं होता, या फर्स्ट रैंक, तो 0 बार फर्स्ट रैंक मिली मुझे, 0 सेकेंड्स, 0 थर्ड्स, 0 किल्स, मैंने कोई गोटी नहीं काटी है,
0 डेथ्स मैं नहीं, मतलब मेरी गोटी नहीं कटी है एक बार। एस्कॉर्ट्स नहीं हुए हैं। बस इतना ही ऑप्शन, इतनी ऑप्शन है इसमें। तो एक्सप्लोर में चलेंगे एक बार। अब सेटिंग्स है, ट्यूटोरियल देख सकते हैं आप, सॉरी पढ़ सकते हैं। टर्म्स है, प्राइवेसी, अपडेट, नोटिफिकेशन, अचीवमेंट्स, लीडर बोर्ड, इनसे कनेक्ट कर सकते हैं। तो इतने ही ऑप्शन है। तो हम यहाँ देखेंगे पहले ट्यूटोरियल्स, कैसे हम इसे खेलना है पहले वो समझेंगे हम। तो अगर आप लूडो प्लेयर हैं तो आपको समझ में आ जाएगा खेलते ही, बट एक बार इस ट्यूटोरियल को ज़रूर पढ़ लीजिएगा। देखिए इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, 5 हाउस वाला और 7 हाउस वाला। यहाँ 5 हाउस और 7 हाउस दो गेम मोड होते हैं। तो अगर आप 5 हाउस का खेलोगे तो आपको मिलेंगे चार तक ही आएगा, मतलब आपकी गोटी 4 नंबर तक ही आपको मिलेंगे। अगर 7 का खेलते हैं तो 6 नंबर तक आपका पासा जा सकता है। मुझे थोड़ा लूडो की नॉलेज कम है तो प्लीज़ कोई जज नहीं कीजिएगा। हो सकता है कि मैं कुछ चीज़ें गलत बोल जाऊं, तो माफ़ी पहले से ही। हाँ, तो हम 5 हाउस का देखेंगे। अब ये कह रहे हैं कि बोर्ड में 16 खाने होंगे, जिसमें जो स्क्वायर शेप में होंगे। एक दूसरे से स्टार्ट और एंड पॉइंट कनेक्ट होगा। 5-house board: the board consists of 16 boxes arranged in a square shape in such a way that the start point and the end point is connected to each other. Start point can be referred as 0 and also as 16. Each player has 4 pieces. Each player homes are located at every corner of the square. Player A home: box 0. Player B home: box 4. Player C home: box 8. Player D home: box 12. Objective: each player must move their 4 pieces from their home, travel 16 steps around the board, and return to their home box to successfully finish the journey. Dice rolls: players roll a dice to determine how many steps to move a piece. The movement is clockwise around the board. Safe zones: the home boxes 0, 4, 8, 12 are safe zones. A piece on the safe zone cannot be killed. Capturing an opponent's piece: if a player lands on a box occupied by an opponent's piece that is not in a safe zone, the opponent's piece is killed and sent back to its home box to restart its journey. Winning the game: the first player to successfully escort all 4 of their pieces around the board back to their home box wins. तो आपने सुना, इस तरीके से इसका ट्यूटोरियल है। और आप इसको समझने के लिए, अगर आपको ये समझ में नहीं आया है तो मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। फ़िलहाल तो मैं भी इसे सीख ही रहा हूँ, तो एक बार खेलेंगे, एक बार खेल के मैं आपको दिखाता हूँ तो शायद आपको समझ में आएगा। तो यहाँ से बैक जाएंगे और रोबोट्स के साथ खेलेंगे हम। एक के साथ ही खेलेंगे फिलहाल। 5 हाउस स्टार्ट कर दिया हमने। अब ये हमसे कह रहा है रोल अ डाइस। तो यहाँ भी ऑप्शन है कुछ, यहाँ साउंड एंड अनाउंसमेंट्स को मैनेज कर सकते हैं आप। ये देखिए, इसमें जाएंगे, वाइब्रेशन को आप ऑफ कर सकते हैं, यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं। मैं ऑफ कर दूंगा। मैसेजेस को ब्लॉक कर सकते हैं, साउंड, वॉल्यूम। ये ईयरफोन के लिए, अगर आपने ईयरफोन लगा रखा है लेफ्ट ईयर में 100%, राइट में भी 100% है फिलहाल। कमेंट्री ऑन है, गूगल TTS सिलेक्ट है फिलहाल। तो रीड यूज़र मैसेजेस ये भी ऑन है। यूज़र ऑनलाइन स्टेटस ऑफ है, ये ऑन करेंगे इसे। तो चलिए डाइस को घुमाते हैं।
अब मुझे 2 मिला तो क्या है कि अपनी गोटी चूज की जिसे आप खिसकाना चाहते हैं। ए अभी सारी 0 पे है तो मैं A1 से स्टार्ट करूंगा। A1 moved from box 0 to box 2. अब A1 कह रहा है कि Robot C's turn. 2 पे आ गई मेरी, Robot C got 3. इसे 3 मिली। अब ये देखते हैं। C1 moved from box 8 to box 11. Satyam Gautam's अच्छा turn. Roll a चलिए, dice. You got 4. Roll dice again. हाँ यहाँ जो 4 नंबर आता है तो आपको दोबारा डाइस रोल करने का मौका मिलता है। सेम ऐसे ही 7 में जो 6 नंबर आएगा तो आपको दोबारा डाइस रोल करने का मौका मिलेगा। You got 3. अब पीस, अब मैं मेरी गोटी 2 पर है और एनिमी 9 स्टेप्स आगे है। 8-2 मेरा 0 पे है लेकिन सेफ जोन में है, तो सेफ जोन में ही मैं जाना चाहूँगा। अब 4 स्टेप मैं चलूँगा। A2 moved from box 0 to box 4. अभी 9 स्टेप ही है। तो A2 को मूव करूँगा मैं। A2 moved from box 4 to box 7. Robot C's turn. अब देखते हैं वो घुमाता है। Robot C got 4. Rolling dice उसे भी again. चौका मिल गया, मतलब Robot 4 C मिल गया। got 3. C2 moved from box 8 to box 12. C3 moved from box 8 to box 11. Satyam Gautam's turn. हाँ तो मैं Roll a रोल dice. करूँगा। You got 3. चलिए घुमाते हैं, सॉरी मूव कर। चार कदम की दूरी पर है। A2 moved from box 7 to box 10. Robot C's turn. कदम की दूरी पे काटना देगा। Robot C got 2. गया। C4 killed A2 at 10. Robot C got 2. C4 moved from box 10 to box 12. Satyam Gautam's turn. Roll a dice. You got 3. Select A1 is at 2, enemies are at 9. A2 is at 0, enemies are at 11. A1 is at 2, enemies are at A1 9. moved from box 2 to box 5. Robot Dice C's button turn. available. Robot C got 3. C1 moved from box 11 to box 14. Satyam Gautam's turn. You got 2. 2 मिला। A1 is at 5, enemies are at 9. 6 steps. 6 स्टेप दूर है। A2 is at 0, enemies are at 14. A1 is at 5, enemies are A1 at moved 9. from box 5 to box 7. 7 पे आ गए हम। Robot C's turn. Available. Robot C got 4. Rolling dice again. एक बार फिर से। Robot C got 1. C2 moved from box 12 to box ये भी 0. सेफ जोन में पहुंच C3 गया। moved from box 11 to box 12. Satyam Gautam's turn. You got 3. So, A1 is at 7, enemies are at 7 steps. A2 is at 0, enemies are at 14. तो A1 is at 7 7. स्टेप दूर A1 है। moved from box 7 to box 10. Robot C's turn. अरे भाई आजा यार जल्दी। Robot C got 2. C1 moved from box ओहो 14 फिर to से box सेफ 0. पहुंच गया ये। Satyam Gautam's turn. Roll. You got 2. A1 is at 10, safe zone available. चलिए A2 is at 0. सेफ जोन है तो चलते हैं। A1 moved from box 10 to box 12. तो कुल मिला के इसी तरीके से आप खेल सकते हो। गेम को फिलहाल मैं क्विट कर देता हूँ। Robot C got 2. Manage sounds and announcement. Yes. C3 moved from box 12 to box 14. Satyam Gautam's turn. अरे बस भाई Satyam बस। Gautam level 1. तो इस तरीके से आप इस गेम को खेल सकते हो और मज़ा ले सकते हो। वीडियो पसंद आया तो वीडियो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल आइकॉन को ज़रूर दबाइएगा ताकि आपको इसी तरीके के नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलते रहें। मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार। Screen